subscribe the channel and press the bell icon for upcoming videos. Hello friends, welcome to my channel Pharmacology Concepts by Rajesh Chaudhary, and in this video I will discuss about the pharmacology of the antitussive drugs which is a part of drug used in the cough. तो आज की इस वीडियो पे हम एंटीटसिव के बारे में बात करने वाले हैं जो एक तरीके से कफ में यूज़ होता है, जो ऐसा ड्रग है जो कि हम कफ को कम करने के लिए यूज़ करते हैं। बात करें इस टॉपिक की तो ये टॉपिक आपके बी फार्मेसी 6th सेमेस्टर फार्माकोलॉजी 3 यूनिट नंबर 1 का पार्ट है। एंड इफ यू वांट टू वॉच माय प्रीवियस वीडियोस रिगार्डिंग द फार्माकोलॉजी और मेडिसिनल केमिस्ट्री फॉर द बी फार्म 6th सेमेस्टर यू कैन चेक डिस्क्रिप्शन बॉक्स बिलो और बाय यूजिंग दिस लिंक। इसके अलावा अगर आपको नोट्स चाहिए तो मैं अपने नोट्स अपने वेबसाइट www.pharmacyconcepts.in पे अपलोड करता हूँ, वहाँ से आप नोट्स वगैरह कलेक्ट कर सकते हैं। सो लेट स्टार्ट द टॉपिक। सो एंटीटसिव ड्रग या बात करें ड्रग यूज इन द कफ की, तो कफ में बेसिकली आपके सिलेबस में दो मेजर टॉपिक हैं। एक है आपका एक्सपेक्टोरेंट जिसे हमने पिछले वीडियोस में कवर किया था, और आज हम पढ़ेंगे एंटीटसिव ड्रग। दोनों का जो मोड ऑफ एक्शन है ऑलमोस्ट डिफरेंट है। जो एक्सपेक्टोरेंट हैं वो एक तरीके से हमारे कफ को एलिमिनेट करते हैं हमारे बॉडी से, उसको एक्सपेल आउट करके। लेकिन जो एंटीटसिव ड्रग है वो अल्टीमेटली कफ सेंटर को सप्रेस कर देते हैं। इसके अलावा जो आपके इम्पल्सेस हैं आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में उनको भी सप्रेस करते हैं, जिसकी वजह से आपको कफ नहीं आएगा। ठीक है, भले ही आपकी बॉडी के अंदर में कफ क्यों ना हो बट कफ वो नहीं होगा। जबकि एक्सपेक्टोरेंट उस कफ को बाहर निकालता है, उनका जो विस्कोसिटी है कफ की म्यूकस की उसको कम करता है और उस कफ को एलिमिनेट करता है एक तरीके से। तो ये बेसिक डिफरेंसेस हैं। तो बात करें हम लोग एंटीटसिव ड्रग की, इसमें दो मेजर आपके कैटेगरी हैं। एक है आपका ओपॉइड डेरिवेटिव्स या ओपॉइड एंटीटसिव ड्रग, एक है आपका नॉन ओपॉइड एंटीटसिव ड्रग। मीन्स ऐसे ड्रग जो कि ओपॉइड नेचर के होते हैं वो ओपॉइड क्लास में आएंगे, और ऐसे ड्रग जो कि ओपॉइड नेचर के नहीं होंगे वो आपके नॉन ओपॉइड में आएंगे। तो जो बात करें हम लोग क्लासिफिकेशंस की या फिर बेसिक डिफरेंसेस की, तो the drugs which raised the threshold of curved center in the CNS and or reduced the cell impulses in the respiratory tract are known as the antitussive drug, and these are the cough suppressant. ठीक है, and they are used only in the dry non productive cough. तो बेसिकली इनका यूज़ जो है हम नॉन प्रोडक्टिव या ड्राई कफ में करते हैं, जहाँ पे म्यूकस हाईली अमाउंट पे सिक्रेट ना हो, केवल आपको कफ सेंटर एक्टिवेट होने की वजह से। आपके कफ सेंटर में बहुत सारे रिसेप्टर्स होते हैं, आपके हिस्टामिन्स होते हैं, आपके ओपॉइड होते हैं, तो वो रिसेप्टर्स एक्टिवेट होने की वजह से आपको कफ आएगा, आपको खांसी आएगी, बट कफ आपकी बॉडी में जो म्यूकस है वो शायद नहीं रहता है। इसलिए इसको हम बोलते हैं नॉन प्रोडक्टिव या ड्राई नॉन प्रोडक्टिव कफ में हम इसका यूज़ करते हैं, ड्राई कफ में हम इसका यूज़ कर सकते हैं। तो फर्स्ट है आपका ओपॉइड एंटीटसिव ड्रग, जिसमें बेसिकली आपके आते हैं ओपॉइड क्लास की ड्रग। तो ओपॉइड की बात करें तो हमने ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम के अंदर में जो एनाल्जेसिक ड्रग हैं उसमें आते हैं दो टाइप के, एक है आपका ओपॉइड्स, एक है आपका नॉन ओपॉइड्स। जो ओपॉइड्स हैं जिसमें आते हैं मॉर्फिन, कोडीन, हीरोइन वगैरह, ये आपके क्या हैं, ये आपके हैं एनाल्जेसिक ड्रग। लेकिन उस मॉर्फिन क्लास के बहुत सारे ड्रग्स में आपके एंटीटसिव प्रॉपर्टीज़ भी होती है। मॉर्फिन इटसेल्फ हाईली सेडेटिव है, आपके एनाल्जेसिक एक्टिविटी में यूज़ होता है, बट जो उसके डेरिवेटिव्स हैं, जो कोडीन है, कोडीन बेसिकली आपके एंटीटसिव ड्रग के रूप में आता है। इसमें बेसिकली कोडीन है या फॉल कोडीन या इथाइल मॉर्फिन हम यूज़ कर सकते हैं। मेजरली आपके कोडीन ही यूज़ होता है, बट आज के डेट में वो भी हम यूज़ करना कम कर दिए हैं, क्योंकि इससे लॉन्ग टर्म यूज़ पे हाई डोज पे लोग जो हैं एडिक्शन के लिए यूज़ करते थे, नशे के लिए यूज़ करते थे। इसलिए ये भी आज के डेट में हम लोग नहीं करते हैं, या करते हैं तो आपको बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के आपको ये जो कोडीन कंटेनिंग आपके एंटी कफ ड्रग है, एंटीटसिव ड्रग है, वो आपको नहीं मिलेगा। तो इसकी बात करें, कोडीन एक्ट्स ऑन द ओपॉइड रिसेप्टर्स लाइक म्यू, कापा, ठीक है, डेल्टा वगैरह, तो एक्ट ऑन द म्यू रिसेप्टर्स एंड सेलेक्टिव सप्रेस द कफ सेंटर। तो ये आपके जो उसके एनाल्जेसिक एक्टिविटी है, एनाल्जेसिक हो गया, एडिक्शन हो गया, यूफोरिया हो गया, ठीक है, उनके अलग से या इंडिपेंडेंटली ये आपके सेलेक्टिवली जो हैं कफ सेंटर हैं जो सीनेस के अंदर में होते हैं, ब्रेन में होते हैं, उन सेंटर्स पे जो रिक्वायर्ड रिसेप्टर्स हैं उनको जो कि ब्लॉक करता है और कफ सेंटर्स को इनहिबिट करता है, जिससे जो कफ का जो थ्रेशोल्ड पोटेंशियल है, थ्रेशोल्ड पॉइंट है कफ आने का, जो स्टिमुलस है वो बढ़ जाता है,
जो रिक्वायरमेंट ऑफ स्टिमुलस है वो बढ़ जाएगा आपके इस ड्रग की वजह से। एंड इट सप्रेस द कफ फॉर द 5 to 6 आवर। इनका जो ड्यूरेशन ऑफ एक्शन है वो 5 से 6 घंटे तक का हो सकता है। एंड द एबोलिसिस द एंटीटसिव एक्शन ऑफ द कोडिन बाय द नलोक्सोन इंडिकेट्स द रोल ऑफ ओपियोइड रिसेप्टर्स इन द कफ इन ब्रेन। ठीक है, जनरली देखा गया है कि पहले क्या करते थे, जब लोग टेस्टिंग कर रहे थे तो उस समय देखा गया कि कोडिन ठीक है, एंटीटसिव तो ड्रग है, बट कोडिन किस तरीके से या किस पाथवे के थ्रू ये काम कर रहा है। तब उसके लिए हमने जो आपके रिसर्च में हमने नलोक्सोन यूज़ किया, और नलोक्सोन देने के बाद अगर हम लोग कोडिन देंगे तो एंटीटसिव एक्शन शो नहीं कर रहा था। इसका मतलब कहीं ना कहीं ओपियोइड रिसेप्टर्स इन्वॉल्व है आपके ब्रेन में कफ के लिए। ठीक है, तो इसलिए हम जो है कोडिन को आपके ओपियोइड रिसेप्टर को ब्लॉक करते हैं, जिससे कफ आपको नहीं होगा। ठीक, एंड दिस एक्शन इज इंडिपेंडेंट फ्रॉम द एनाल्जेसिक एक्टिविटी एंड द ड्रग अब्यूज रिस्क इज लो। ठीक है, क्योंकि ये आपके एनाल्जेसिक एक्टिविटी या आपकी जो एडिक्शन एक्टिविटी है, यूफोरिया एक्टिविटी है, उनमें उतना रोल नहीं होता है, इसलिए इसके जो ड्रग एब्यूज़ का जो रिस्क है वो कम होता है, बट होता ज़रूर है। ठीक है, बात करें साइड इफ़ेक्ट्स की, जैसे हम जानते हैं कि जो भी आपके आपके मॉर्फिन क्लास के ड्रग हैं वो आपके एंटी डायरियल ड्रग भी हैं। तो इसलिए अगर हम कोडिन का यूज़ करें लॉन्ग समय तक तो आपको कॉन्स्टिपेशन की शिकायत हो सकती है कुछ समय के लिए। सो कॉन्स्टिपेशन या आपके एट हाई डोज इट में कॉज द रेस्पिरेटरी डिप्रेशन एंड द ड्राउजीनेस। हायर डोज पे ये आपको सीनेस को डिप्रेस करके आपके ड्राउजीनेस कॉज कर सकता है, या फिर रेस्पिरेटरी सेंटर्स को भी डिप्रेस करके रेस्पिरेटरी डिप्रेशन भी कर सकता है। इसलिए अस्थमेटिक पेशेंट्स हैं या ऐसे पेशेंट्स हैं जिनमें आपका अस्थमा का चांसेस बढ़ जाता है, उनके केस में हम इसको यूज़ नहीं करते हैं। सो इट कैन बी कॉन्ट्राइंडिकेटेड इन द अस्थमेटिक पेशेंट्स एंड इन द चिल्ड्रन। तो चिल्ड्रन भी यूज़ नहीं कर सकते हैं, या फिर जो ड्राइविंग कर रहे होते हैं उस समय हमको ये ड्रग नहीं लेना है, क्योंकि ड्राइविंग के समय अगर आप लोगे तो भी आपकी जो सीनेस है वो डिस्टर्ब होगी, डिप्रेस होगी, तो भी आपके लिए हार्मफुल हो सकता है। ठीक है, एक और ड्रग है इस क्लास का, वो है आपका फोलकोडिन। फोलकोडिन एक तरीके से कोडिन का ही डेरिवेटिव है, और जो एंटीटसिव एक्शन है वो सिमिलर होता है ऑलमोस्ट आपकी कोडिन जैसा, बट इट हैज़ नो एनी एनाल्जेसिक और एडिक्शन प्रॉपर्टी एंड इट हैज़ अ लॉन्गर ड्यूरेशन ऑफ एक्शन 12 आवर्स। ठीक है, इसका जो एक्शन है वो सिमिलर होता है कोडिन जैसा, बट इसमें एनाल्जेसिक या एडिक्शन प्रॉपर्टी बिल्कुल नहीं होती है। इसका उसकी जो ड्यूरेशन ऑफ एक्शन है वो भी लंबी होती है। जो कोडिन है वो 6 घंटे तक काम करती है, जबकि आपका जो फोल कोडिन है वो आपके अप्रोक्सीमेटली 12 घंटे तक काम करती है। तो ये आपके बेसिक्स हैं ओपियोइड एंटासिड ड्रग की। अब आते हैं हम लोग नॉन ओपियोइड एंटासिड ड्रग। उसमें जो मेजरली हम यूज़ कर सकते हैं आपका है नास्कोपिन, डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन और आपका क्लोफेडियानोल। ठीक है, ये आपके 3 ड्रग हैं। तो पहला ड्रग है आपका नास्कोपिन। नास्कोपिन भी आपके ओपियोइड एल्कलॉइड भी है, बट ये एक तरीके से आपका जो बेंजोआइसोक्विनोलोन डेरिवेटिव्स हैं उनमें आते हैं। बेसिकली ओपियम एल्कलॉइड में एक आपका फिनांथ्रिन एल्कलॉइड है, जो फिनांथ्रिन में आपके जो कोडिन है, मॉर्फिन है वो आते हैं, और फिनांथ्रिन एल्कलॉइड में ही आपकी नार्कोटिक एक्टिविटी या एनालिसिस एक्टिविटी होती है। बट जो आइसोक्विनोलोन डेरिवेटिव है, बेंजो आइसोक्विनोलोन डेरिवेटिव है, उनमें नहीं होती है। सो इट इज़ सेलेक्टिव एंटीटसिव एक्शन एंड इक्विपोटेंट एज ए कोडिन। तो कोडिन की तरह ये एंटीटसिव एक्शन शो करता है और सेलेक्टिव होता है। मीन्स इसमें और जो नार्कोटिक की प्रॉपर्टीज़ हैं, जैसे कि एनाल्जेसिक है, आपके रेस्पिरेटरी डिप्रेशन है, एडिक्शन है, यूफोरिया है, ये सब नहीं होता है। ठीक है, तो इसमें क्या है, नॉन नार्कोटिक एक्शन है एंड इट इज़ यूजफुल इन द स्पाज्मोटिक कफ। ये आपके स्पाज्मोटिक कफ में यूज़ होता है। ठीक है, एंड जो बात करें साइड इफेक्ट्स की, तो नॉर्मल आपके हेडेक है, नोजिया है, उसके अलावा ये आपके हिस्टामिन भी रिलीज़ कराता है, इसलिए ये आपके ब्रोंकियो कंस्ट्रिक्शन कर सकता है। ठीक है, इसलिए जब भी हम प्रिपरेशन करते हैं तो नास्कोपिन का यूज़ कर रहे होंगे तो हम एंटीहिस्टामिन्स भी उसमें रखते ही हैं उन वाले एंटीटसिव ड्रग में। ठीक, नेक्स्ट ड्रग है आपका डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन। तो इट इज सिंथेटिक सेंट्रल एनएमडी रिसेप्टर ब्लॉकर। एन मिथाइल डी स्पार्टेट या ग्लूटामेट रिसेप्टर की बात करें, उसका ये ब्लॉकर है, और इसके जो आइसोमर्स हैं वो अलग काम करते हैं। डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन, तो मेथोर्फेन का जो डेक्स्ट्रो वाले आइसोमर हैं, मीन्स डी आइसोमर एक्ट एज एंटीटसिव ड्रग, वाइल द एल आइसोमर एक्ट एज एनाल्जेसिक ड्रग। ठीक है, जो एल आइसोमर है वो आपके एनाल्जेसिक है, जबकि डी आइसोमर है वो आपके एंटीटसिव ड्रग है। तो ये भी आपके जीपेट में आ सकते हैं इस टाइप के क्वेश्चन।
and it not suppress the mucociliary function of the airway mucosa and no constipation action and it shows no any addiction एक्टिविटी या प्रॉपर्टी। तो इनमें एडिक्शन भी नहीं होता है। बात करें इसकी साइड इफेक्ट्स की तो ये आपकी डिजीनेस, ड्राउजीनेस, नोजिया वगैरह करा सकता है। हाई डोज पे ये हेलुसिनेशन और एटेक्सिया भी कॉज करा सकता है। तो ये कुछ बेसिक प्रॉपर्टीज है आपके डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन की। नेक्स्ट है आपका कॉल्फेडाइनॉल। ये बेसिकली एंटीटसिव ड्रग है। ये उसके अलावा जो सेंट्रली एक्टिंग एंटीटसिव ड्रग के अलावा भी ये कुछ हद तक लिटिल एंटीहिस्टामिनिक या एंटीकोलिनर्जिक और लोकोएनेस्थेटिक प्रॉपर्टी इस पर होती है। जो मेजरली आज डेट में हम यूज़ करते हैं वो है आपका नास्कोपिन और आपके डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन। सो दीज आर द बेसिक्स ऑफ द एंटीटसिव ड्रग। इससे ऑलमोस्ट या ज़्यादा से ज़्यादा जो हैं शॉर्ट क्वेश्चंस आते हैं और जीपेट में क्वेश्चंस आ सकते हैं इनके मोड ऑफ एक्शन को लेकर, इनके स्पेसिफिक टाइप के एक्शन को लेकर, या फिर जो केमिस्ट्री पार्ट है वो लेकर कि कौन सा डेरिवेटिव्स हैं। ठीक है, कोडीन जैसे कि फिनांथ्रिन ओपियम एल्कलॉइड है, जबकि आपका नास्कोपिन बेंजोआइसोक्विनोलिन रिनोलोन ओपियम एल्कलॉइड है। सो दीज आर द बेसिक्स ऑफ एंटासिड ड्रग एंड इफ यू वांट टू नो दिस लेक्चर प्लीज टेक a screenshot in last, and if you like my videos please press the like button, share with your friend, and any feedback please comment in the comment section that motivates me for the upcoming videos. In last, thank you, keep watching.